नमस्ते फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर ब्रजेश आज आपको एक नई जानकारी दूंगा। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा गरगलिंग साउंड इन एब्डोमेन, यानी कि पेट में गुड़-गुड़ की आवाज़ होना। इसके लिए एक चमत्कारिक होम्योपैथिक मेडिसिन। तो फ्रेंड्स, पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब बटन के सामने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, गुड़गुड़ साउंड जो पेट से आती है उसकी चमत्कारिक होम्योपैथिक मेडिसिन है लाइकोपोडियम 200 का सिंगल डोज, जिससे यह समस्या पूरी तरह समाप्त हो जाती है। तो फिर नए वीडियो के साथ नई जानकारी लेके, तब तक के लिए नमस्ते।